किचन में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ भूमि आंवला का बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी जूस की रेसिपी। तो सबसे पहले मैं दिखा देती हूँ कि भूमि आंवला का पौधा कैसा होता है। तो आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो है आंवले जैसा छोटा छोटा जैसे सरसों के दाने होते हैं वैसा इसका देखिए ये बीज होता है। ये देखिए आप देख पा रहे होंगे और बहुत ही इसका स्वादिष्ट जूस बनता है। इसका स्वाद जो है मीठा और कसाव इसका स्वाद होता है और बहुत ही रोगों में फायदेमंद होता है। ये बुखार, सर्दी, जुकाम और खांसी जैसे रोगों में बहुत ही कारगर है। ये लीवर के मरीजों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। पीलिया में भी बहुत। तो दोस्तों इसका जड़ भी है, काढ़े के रूप में आप इसका जड़ जो है डाल करके काढ़े के रूप में इसका सेवन कर सकते हैं। ये भी बहुत फायदेमंद है। इसकी सारी चीज़ें जो है बहुत ही फायदेमंद है। तो इसका जूस कैसे बनाते हैं चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पानी लिया हुआ है और इसको मैं पत्तियों को तोड़ करके इस तरह से पानी में धो लूँगी पहले। दोस्तों ये बारिश के मौसम में ये पौधा जो है हर जगह मिल जाता है। जहाँ भी नमी हो वहाँ भी पौधा अपने आप ही उग जाता है। तो सबसे पहले हमें इसे अच्छे से धो लेना है पत्ते को। अब इस पत्ते को छान करके दूसरे पानी में धो लेती हूँ। इसको अच्छे से साफ पानी से 2-3 बार धोना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड। देखिए पत्ते अच्छे से धुल गए। अब इस पत्ते को मैंने यहाँ पे लिया है मिक्सी का जार, इसमें डाल दूंगी। तो देखिए मैंने डाल दिया है पत्ती को। अब डालूंगी उबला हुआ 2 चम्मच पानी, क्योंकि बारिश का मौसम है तो पानी उबाल कर ही पीना चाहिए। तो देखिए मैंने इसमें डाल दिया। अब इसको हम मैंने इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। ये देखिए फ्रेंड बिल्कुल ही बारीक हो गया है। तो इसको छान लेती हूँ। मैंने एक छन्नी ली है, इसमें डाल करके इसको छान लेना है। तो देखिए मोटा हिस्सा है, इसको निकाल के अलग कर देंगे। आप इसे भी पी सकते हैं लेकिन इसे छान लेंगे तो पीने में आसान। ये मैंने पूरा ये लिक्विड निकाल लिया है। आपको जितने लोग को पीना है उसके हिसाब से इसमें पानी डाल दें। तो मैं इसमें पानी डाल दे रही हूँ। इसमें डाल दूंगी सेंधा नमक। तो मैंने 1 गिलास पानी लिया हुआ है तो इसमें देखिए आधा चम्मच मैं इसमें सेंधा नमक डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। अब इसको गिलास में डाल दे रही हूँ। ये बहुत ही लीवर के लिए, पीलिया के मरीजों के लिए बहुत ही स्वादिष्ट औषधि है और बहुत ही फायदेमंद है। इसे बनाकर आप जरूर पिएं और बारिश के मौसम में इसका सेवन अवश्य करें। तो ये देखिए हमारी औषधि जो है बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। तो आप इसका बारिश में सेवन जरूर करें और आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।